हेलो मिस्टर दिनेश जी, आपके ब्रदर का कॉल आया है। मिस्टर दिनेश आपसे कोई बात करना चाहता है, प्लीज फोन उठा लीजिए ना। दिनेश भाई, आपके चाहने वाले बार बार कॉल कर रहे हैं, प्लीज फोन उठा लीजिए ना। हेलो मिस्टर दिनेश, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी ने आपको बहुत दिन बाद कॉल किया है मिस्टर दिनेश। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अपना फोन उठाइए और बात कर लीजिए ना। हेलो मिस्टर दिनेश जी, योर फोन इज रिंगिंग वेरी लेट, प्लीज पिक अप द कॉल।